knowledge that that we have collectively built upon here in Canada. It's when we take our skills, when we take our knowledge, and we apply it to different things. So as we can see, Fahim Bhai has taken the idea of a dhaba in Pakistan or India, or wherever in the world there are dhabas, which is a small, very convenient location where you can take your family and enjoy a good meal on the go, or that's accessible to everybody. And he's brought that concept here to Canada and to Mississauga to support the small business and to be there, to provide a service and a product to our families, our middle class families. It's something that is much needed, and I commend you for all of your great efforts, not just here in this dhaba, but also around the community, because I know you do amazing work in the community as well. And I will talk a little bit more about community, if that's okay. You know, I noticed here today that where I am a Liberal Member of Parliament, I noticed a lot of Conservatives here in the room as well. I noticed some NDP folk as well. And I love it. I think that it is fantastic that we can have our political differences, we can have our ideological differences, and yet when it comes time to support each other in building our community and building our small business platform, we all come together and we provide that support. So I commend all of you for coming together under the Bhaijaan roof and really pushing this business forward. So thank you all very, very much. I'm sorry. Nee, that was it actually. But now I'm forced to keep going. I really commend each and every one of you, not only for being here under this roof today, but also for the great community initiatives that that you all partake in. And, you know, we have some fantastic people, not only who are part of my amazing team, but who are also doing great work around the community. And yes, Pervez Bhai has done fantastic work in engaging the community in all levels of the political side. And Arshad Bhai has done fantastic work in keeping the community informed as to what's going on. It's an amazing achievement what you're doing with your news channel and your outlets as well. And Bashir Saab, thank you for your dedication for a number of decades now. We all look up to you in the great work that you do. And Shafkat Bhai, he's been a mentor and a supporter and everything and anything in my journey in the political world. So thank you very much for all of that. I appreciate it. We do have our Dar Saab. Dar Saab, can you stand up for a second? Darsab is tired, he just came back from Pakistan, but Darsab is another person who is a community uniter. And that is his reputation and his legacy in our community, is that he makes sure that everybody works together. We have Muazzam Bhai, who's also doing fantastic work, and Faisal Bhai, who's my very own Vice President of Communications, and all his hard work and his canvassing skills are fantastic. Thank you, Faisal Bhai. And there's Ash. I once went up to Ashfaq Khan Sahib and I said, Ashfaq Sahib, how are you? And he said, call me Ash. Okay, I'll call you Ash. Thank you so much for your contributions. And we have Asfa and her husband. Thank you for all the great work that you do. And Shaukat Sahiba and Janine Bhai, thank you for everything that you guys do. And I think the Muni Begum show really stole the show. That was a great event. She's my favorite artist. And there's Athar, who's all, I'm sorry, Athar Aryan. Thank you for all that you're doing to engage the community. Major Khalifa Sahib, you're doing amazing work. And it's good to see you here in Mississauga, even though you live so far away. We really love that dedication. I can keep going and keep going, but I hope that you'll understand the point is that each and every one of us have a contribution to make. We each and every one of us must push ourselves, must engage ourselves, not only in business, but also in politics, in civic engagement, in anything and everything that we know will help our community progress forward.
With that, I congratulate you again, Fahim Bhai, and I congratulate the community on being here to support this fantastic business. Thank you very, very much. Thank you very much. Bahut bahut shukriya, Member of Parliament Iqra Khalid from Mississauga, Illinois. आज वो ग्रीन किताब नहीं है देने के लिए इन्होंने मुझे ना कल बताया था अच्छा तो मेरा स्टाफ इस बंद हो गया क्योंकि वो जो टोकन ऑफ एप्रिसिएशन है वो बाद में आएगा वो खाना चेक करने के लिए और पार्टी होगी कढ़ाई चेक करने आएंगे अच्छा कढ़ाई चेक करने आएंगे उस वक्त भाई इतनी ये बात ठीक है कि पहले चेक कर लें उसके बाद देंगे वेरी गुड तो ज़ाहिर है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इकरा खालिद साहब ने कई लोगों को रिकॉग्नाइज किया कुछ और लोग हैं जो बाद में इसहाक मोहम्मद साहब आपको वेलकम करते हैं थैंक यू इसहाक भाई जो है वो आउटरीच मुस्लिम कम्युनिटी के आउटरीच कोऑर्डिनेटर हैं फॉर द फेडरल पार्टी ऑफ कंजर्वेटिव पार्टी फेडरल लेवल में एंड शेयर इसके अलावा और कौन साहब है जो बाद में मशहूर शेरवानी साहब थैंक यू वेरी मच प्रेजिडेंट हैं लिबरल राइडिंग एसोसिएशन मिसिसागा ईस्ट कुक्सविल आपका यहाँ होना बहुत ज़रूरी था और यहाँ होते रहना बहुत जरूरी है क्योंकि यहाँ बहुत कुछ होने वाला है अगले दो इलेक्शंस के अंदर 2018 में और 2019 में तो मेरा मैसेज आपको ये है कि यहाँ तो आप पूरे साल की कढ़ाई बुक कर लें वरना कॉन्सिक्वेंसेस आपको भुगतते होंगे कहीं भाई मैं थोड़ा थोड़ा बिजनेस भी लेके आ रहा हूँ अच्छा सबसे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा जनाब हमारी कम्युनिटी की बड़ी जानी पहचानी शख्सियत है फॉर्मर सिटीजनशिप जज भी हैं इनकी बेटी की शादी भी हुई पिछले वीकेंड पे उसकी भी इनको मुबारकबाद और फहीम के करीबी दोस्त भी हैं और मेरे अब्बू के क्लास फेलो भी हैं तो क्लास फेलो लेकिन मेरे दोस्तों में शुमार होते हैं मेरी वाइफ मुझे यही कहती है क्या ड्रामा है तो जो है वो दोस्तों की एज की कोई कैटेगरी भी है कि नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह तो मोहतरम जज रफीक रोकड़िया साहब प्लीज दोस्तों की जो है ना एज की लिमिट कोई नहीं होती समझे ना वो कहते हैं रेशमा हमेशा जवान है गुड आफ्टरनून अस्सलाम वालेकुम बोंजोर मैं जैसे अभी उवैस भाई ने बताया पिछले मंडे से लेकर बल्कि लास्ट वीकेंड से लेकर हमारे घर में इतनी मसरूफियत रही कल रात सुबह 6 बजे तक वलीमा ख़त्म हुआ घर पे आफ्टर पार्टी हुई सो डेट टायर्ड बट ये है कि फहीम भाई ने आज का भाईजान मैंने आपकी शादी की वजह बहन बेटी की शादी की वजह से मैंने जो है ना अपनी रेस्टोरेंट की ओपनिंग को रोक के रखा है आपने आना बहुत जरूरी मेरी आँखें बंद हो रही हैं आई एम ऑलमोस्ट ड्राई माउथ बट इनको मैं रिफ्यूज नहीं कर रहा ये भाइयों के भाई हैं He is such a, I know him almost about a year and a half, but he is a very dedicated, hardworking, committed man. And what a honor. जो कह देते हैं वो करके दिखाते हैं भाइयों से बढ़कर और अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने ये जो आज भाईजान ग्रिल रेस्टोरेंट की ओपनिंग की है इस कॉल डाउन टाउन ऑफ मिसिसागा दिस वॉज मिसिसागा 30 years ago. Cooksville was original Mississauga. Then it expanded to square one and went further all the way. So, पाकिस्तान में जब चीज को छोड़ती है ना तो 21 तोपों की सलामी होती है और ये पहली तोप की सलामी थी भाईजान के लिए नहीं बात यह है मगर भाई ने उसको फोड़ा है चलो भाई से फोड़ दे ताकि हम 21 करें तो मैं बता रहा था कि दिस इज उन्होंने लोकेशन जो उन्होंने चूज की है इट्स एन आइडियल लोकेशन इन द सेंटर ऑफ मिसिसागा डाउनटाउन और सोने पे सुहागा ये है कि 24 घंटे अक्सर हम जब भी कभी पार्टियों में कहीं जाते हैं डिनर्स पे जाते हैं और रात के 1-1.5-2 बजे भूख लगती है तो कभी हम इधर एक रेस्टोरेंट है हॉट प्लेट वो 2 बजे तक खुला रहता है और दूसरा एक और जहाँ के पाए बड़े मशहूर हैं यहाँ कैंडी के सामने वहाँ पे आते बिल्कुल नहीं अब जो है अब भाईजानी में हम आएंगे और हर वक्त खुला रहेगा
समझे ना, और मैं आप सबसे कहा था हम सब आएंगे और हम सब फिर आएंगे। तमाम टीम को मेरी तरफ से, मेरी फैमिली की तरफ से बहुत बहुत दिल मुबारक हो, और हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको दिन रात चौगनी तरक्की दे, और एक भाईजान ना या भाईजान की फ्रेंचाइज पूरी कनाडा में आपका अमेरिका में खुल जाए इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच, जज़ाकअल्लाह, गॉड ब्लेस यू। आइए हम मेरी तरफ से मेरी फैमिली की तरफ से आपको छोटा सा एक फूल का तोहफा है। सॉरी दे कुडंट कम बिकॉज़ ऑफ कंडक्टर द फैमिली रफीक भाई के लिए मैं एक बस थोड़ी सी बात करूंगा कि माशाल्लाह मेरा हमेशा इन्होंने हर जगह पे साथ दिया है, और जहां जहां मुझे जरूरत पड़ी रफीक भाई की तो ये मेरे साथ ऑलवेज खड़े रहे। बहुत अच्छी, बहुत दिल की, बड़ी अच्छी पर्सनैलिटी है, दिल से जिससे भी प्यार करते हैं बहुत दिल से करते हैं, और मैंने पर्सनली इनको आजमाया है तमाम चीज़ों में। थैंक यू वेरी मच रफीक भाई। बहुत शुक्रिया जज रफीक कुकड़ी साहब। हमारे साथ यहाँ पे मोहम्मद नदीम साहब भी बैठे हैं, पाकिस्तान टाइम्स के, आपको भी खुशामदीद कहते हैं नदीम साहब, और शरीफ सभा में वेलकम टू द इनॉग्रेशन सेरेमनी, थैंक यू फॉर बीइंग हियर। और साबिर गया साहब, कल मुझसे कोई वलीमे में पूछ रहा था कि इनका नाम गाया क्यों है, अब मैं जवाब नहीं दे सकता सिवाय इस बात की कि शायद हो सकता है फैमिली की कास्ट हो तो गाया नाम हो, अब ये अल्लाह जानता है कि उन्होंने कभी गाने की कोशिश की हो और नाम गाया पड़ा हो साबिर भाई, लेकिन आपका हमेशा ताउन का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इवेंट को लाइव किया, थैंक यू। लोग इंतजार कर रहे हैं कि कढ़ाई कब किया, नहीं हो रहा है अभी, अच्छा नहीं हो रहा है। और भाई सॉरी, आपका नाम मोहम्मद नदीम, मोहम्मद नदीम साहब बहुत शुक्रिया आपकी सर्विसेज का, थैंक यू वेरी मच, आपको रिकग्नाइज करना चाहता था। अच्छा अगले में हम मरहले में चलते हैं, अब मैं रिक्वेस्ट करूंगा जनाब परवेज भाई से कि तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात के इजहार करें, उन्होंने एक मशवरा भी दिया है उसके लिए बात भी करेंगे, और पहली दावत भी इन्हीं की होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ऑनरेबल इकरा खालिद और बिल ऑफ एमपी, जज रफीक रोकरिया, हमारे होस्ट फहीम भाई, एंड वेरी हम्बल एंड वेरी एंगेज पर्सनैलिटी मजहब भाई, Assalamu alaikum. It's honor and privilege to be part of this wonderful gathering. When I see around, there's so many amazing faces. They did too much struggle and too much work for community. So thank you, Snatchies, for calling this place and in logon ke muqable mein. Lekin, I think I will be quick. As a small business owner, I welcome you with open arms in our community, sir. And thank you so much. And as she talked about that, this country gave us a lot. And we owe to this country a lot. So when we open this kind of small businesses and when we bring employment opportunities and business opportunities, and especially in our own beloved city, Mississauga, this is an amazing thing. So big hands for my brother. And inshallah, you have, sir, our full support. I'm just here across the street from you. We will be coming here, especially when you kick out 2 o'clock at the night from home. So maybe there's a missing place. And I would like to just acknowledge Khalid Rashid. He's a candidate from Conservative from this riding. And we have Sharif Sabavi is also a candidate. And I see lots of amazing people. They have courage to put their name on the ballot. Imran Mia is here. Shafkat Bhai is here. And Rajinder is right there. So thank you so much. And as our MP said, we have to engage. No matter which platform you're coming from, trust me, we're going to leave a legacy behind for our kids. We have to engage. Thank you so much. Bahut shukriya Parvez bhai. Ali Shah sahab tashreef le aaye. Ali Shah sahab aur Rabia Kazmi, thank you very much for being here. Aur Ali Shah ka taaruf agar koi nahi janta to main kara dun, agar aapne ab tak koi apne प्रिंटिंग का काम नहीं कराया, शादी का कार्ड नहीं छपवाया है, गली में भी नहीं छपवाया है, तो अली शाह साहब मौजूद है प्रिंटिंग की दुनिया के बेताज बादशाह, बेताज तो खैर गलत होगा, जीना ही नाम है। अली शाह साहब प्लीज, थैंक यू। और मैंने थोड़ी देर पहले नजमा मलिक साहबा को भी देखा था, वो पीछे बैठी है, प्लीज अगर आप स्टैंड अप हो जरा लोग देख लें आपको। अगर आपका अभी तक पोस्टर नहीं बना फेसबुक पे कोई, तो ये गलती आपकी, कसूर आपका है। एनजे यहाँ मौजूद है, ज़ाहिर है एनजे मार्केटिंग मशहूर नाम है हमारी कम्युनिटी का, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर। और समीना अहमद साहिबा यहाँ बैठी हैं,
ظاہر ہے تعارف کی محتاج بھی نہیں ہے. آپ صبح سے یہاں پہ آئیں گے اور آپ نے آدھی ساتھ جو ہے وہ ڈیکوریشن کے کام سنبھالی ہے. بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. یہ جو آپ نے بھائی سائن بورڈ دیکھا ہے, یہ لوگو دیکھا ہے, اور جتنا بھی آرٹ ورک بھائی جان ریسٹورینٹ کا ہے, بھائی جان کے ڈھابے کا, یہ جناب علی شاہ صاحب کی مرہون منت ہے. علی شاہ صاحب غلط نہیں, آپ نے آؤٹ سورس نہیں کیا تھا, بورڈ کرو سبھی آزادی کے فنکشن کے لیے کیا, آپ کو مبارک ہو اس کی کامیابی کے حوالے سے, تھینک یو سو مچ. اچھا ہم نے جو ہے وہ ظاہر ہے ممبر آف پارلیمنٹ اقرا خالد صاحبہ سے ہم نے سنا, اور ظاہر ہے وہ لبرل پارٹی کی پہچان ہے. پھر ہم نے تھوڑا سا بیلنس کیا پرویز بھائی کو لے کے آئے, تو میں سمجھتا ہوں کہ اب تھوڑا سا ہم آگے چلے, تھوڑا بیچ میں بفر چاہیے. تو ہاں جی, کہیں جی کوئی این ڈی پی ون ٹو؟ اچھا میں صرف بیچ میں گیپ لانے کے لیے ویٹ کر رہے ہیں, تو میں گزارش کروں گا ارشد بھٹی بھائی سے, پلیز وہ یہاں پہ آئے اور اپنی خیرات کا اظہار کریں تاکہ ہم دونوں پارٹی کے درمیان چلتے چلتے اپنی منزل تک پہنچ جائیں. تھوڑا میڈیا کا رول رہے ساتھ ساتھ. ارشد بھائی لائیو دکھائیں گے اپنے ٹی وی پہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. بہت مبارکباد فہیم بھائی, وہ اندر جا کے چلے گئے میں گھر میں. تمام دوستوں کا بھی بہت مبارکباد دینا چاہوں گا. میں تھوڑا سا ڈفرینٹ کچھ پوائنٹ آف ویو اپنا ریسٹورینٹس کے حوالے سے جو میں نے یہاں دیکھا ہے اس حوالے سے کرنا چاہوں گا. جو انسان, یہ ویسے ان کا بزنس ہے فہیم صاحب کا کہ ریسٹورینٹ کھولے, لیکن آپ زندگی میں ویسے دیکھیں جب آپ کھانا کھاتے ہیں اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں تو آپ بھی خوش ہوتے ہیں اور جہاں جا کے کھاتے ہیں ان کے لیے دعا کرتے ہیں. گو کہ فہیم صاحب کا بزنس ہوگا, لوگ ان کو پیسے دے کے جو ہے وہ کھانا کھائیں گے, لیکن وہ اگر خوش ہوں گے, ان کا دل خوش ہوگا, تسکین ہوگی, ان کی بھوک ختم ہوگی, تو یہ خدا کی طرف سے جو ہے ان پہ بھی عنایت ہوگی. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنی کوالٹی کو بہت زیادہ مینٹین کریں. جو بزنسز ریسٹورینٹس کے ہوتے ہیں اور جو دوسرے بزنس ہوتے ہیں میں ایک فرق ہوتا ہے. دوسرا بزنس جو ہے وہ آہستہ آہستہ گرو کرتا ہے, لیکن جو ایسے بزنس جو آپ کو پریزنٹ کرنے ہوتے ہیں ان میں شروع سے آپ کو اچھا جو ہے وہ پریزنٹ کرنا پڑتا ہے. تو میرے خیال یہ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ ان کو شروع سے ایسی پریزنٹیشن دینی چاہیے. بعض اوقات ہم اگر میں کمپیریزن کروں باقی بزنسز سے یا باقی ریسٹورینٹ سے, آپ اکثر دیکھتے ہیں کہ بعض دوسری کمیونٹی کے ریسٹورینٹ جو ہیں وہ بہت زیادہ آپ دیکھتے ہیں کہ جیسے شروع ہوتے ہیں بڑا لوگ آنا شروع ہو جاتے ہیں. اس کی بنیادی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنی کوالٹی کو بھی مینٹین رکھتے ہیں اور کوانٹیٹی کو مینٹین رکھتے ہیں. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے ان کو کہ اگر یہ اس کو بزنس کے طور پہ بھی چلائیں گے اور تھوڑا سا لوگوں کو اس حوالے سے بھی دیکھیں گے. اب آپ شاید کسی کو برا لگے, آپ اپنے پاکستانی ریسٹورینٹس کے حوالے سے سوچیں, کہیں آپ ڈائن ان کرنا چاہیں تو آپ کے دو تین نام کے علاوہ کوئی نام نہیں آئے گا آپ کے ذہن میں بھی کہاں جائیں جا کے کھائیں. تو یہ ان کے لیے بڑا بہت پوٹینشیل بھی ہے, ان کے پاس بڑی اسپیس ہے کہ اگر تھوڑا سا اس کو اچھی طرح مینٹین رکھیں. مجھے امید ہے کیونکہ بزنس کو یہ جانتے ہیں, تو ان کے لیے بہت سی نیک دعائیں ہیں, خواہشات ہیں, امید ہے ایک اچھا ریسٹورینٹ جو ہے ان شاء اللہ مساگر میں ہم سب کے لیے ہوگا, جہاں کے ہم کھانا بھی کھائیں اور ان کو دعا بھی دیں کہ انہوں نے ہمیں لذیذ کھانا کھلایا. بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ ارشد بھائی, تھینک یو. کچھ اور لوگوں کو میں چاہوں گا ریکگنائز ہم کریں. وقاص جاوید شیخ موجود ہیں یہاں پہ, وقاص بھائی تھینک یو ویری مچ فار بینگ ہیئر. انیس صدیقی صاحب سر پلیز, میں چاہوں گا لوگ آپ دیکھیں. انیس بھائی اگر میں غلطی پہ لوں تو آپ 40 سال سے زیادہ ہو گئے کینیڈا میں یا 50 ہو گئے؟ 43 ایئرز ہو گئے ان کو کینیڈا میں. اور رفیق روکڑیا صاحب کی یہ مونٹریال میں کلاس کر رہے ہیں, تو کبھی آپ سے بیٹھیں گے پھر جج صاحب کے بارے میں اور بہت ساری چیزیں. آپ کے ابا کے علاوہ میرا صابر گایا بھی 55 ایئرز. ابو اگر آپ محمد اقبال میرے فادر ہیں, صابر گایا یہ پاکستان سے اسکول کی کلاس فیلو ہے, بی ایم بی اسکول کے, تو بامبے میمن برادر ہوڈ, بامبے میمن برادر ہوڈ, برادر ہوڈ ہے کہ نہیں, لیکن بامبے برادر ہوڈ. اچھا اگر ہوتا تو پتہ چلتا کیا برادر ہوڈ. اچھا اگلے ہم, میں ریکویسٹ کروں گا اب چونکہ ہم نے میڈیا کا بھی پرسپیکٹو تھوڑا سنا, میں ریکویسٹ کروں گا جناب ہمارے عزیز عزیز دوست عمران میاں سے جو پلیز یہاں پہ اپنے خیالات کے ساتھ کریں. اور عمران میاں شاید خود بتائیں نہ بتائیں, نہیں بتا دیتا ہوں, یہ مسز ساگا
एरन बिल से मेंबर ऑफ प्रोविंशियल पार्लियामेंट लिबरल पार्टी की नॉमिनेशन जो कैंपेन होगी उसकी नॉमिनेशन सीख कर रहे हैं और इस मौके पर हम जानते हैं क्या पैगाम सियासी पैगाम जब भी खाना होता है वहाँ पे सियासत बिल्कुल नहीं होती तो थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी हियर गुड टू सी माय फ्रेंड इकरा मजर भाई जेट साहब अस्सलाम वालेकुम हेलो एवरीबॉडी यहाँ पे माशाल्लाह काफ़ी रेस्टोरेंट्स हैं और जैसे जज साहब ने भी कहा कि रात को 2 बजे जब आपको भूख लगती है तो फिर एक लास्ट रेस्टोरेंट था जो तकरीबन 1:30 बजे बंद हो जाता है तो आई थिंक ये 24/7 पहला कॉन्सेप्ट है मिसिसागा में बल्कि GTA में इफ आई एम नॉट मिस्टेकन टोरंटो में हमें हमारा टोरंटो तो यही है ना मिसिसागा ही तो माय वेरी वेरी बेस्ट विशेस टू फहीम भाई एंड द होल टीम और मेरा ख्याल इस रेस्टोरेंट के खुलने से सबसे ज़्यादा खुशी जो है ना मेरी वाइफ को होगी क्योंकि यूजुअली जब हम केटरिंग करवाते हैं तो यहाँ बिकॉज आई लिव वेरी क्लोज बाय सो आई थिंक दिस इज एन एडिशन टू अनदर रेस्टोरेंट दैट वी कुड गो टू बट आई एनकरेज एवरीबॉडी टू कम ट्राई इट आउट स्प्रेड द वर्ड एंड लेट्स मेक श्योर दैट एवरीबॉडी इन आवर कम्युनिटी सक्सीड्स बिकॉज लोकल सक्सेस स्प्रेड्स एंड द प्रोविंस सक्सीड्स एंड द कंट्री सक्सीड्स So let's all work together, inshallah, make this a successful company. Thank you very much, Iman bhai. अब अगर आपने प्रोविंस ऑफ ओंटारियो में अच्छे से रहना तो हमने है लेकिन अच्छे से अगर रहना है तो इसीलिए हम फिर कुछ लोग माफी भी देते हैं चाहे वो लेट आए जल्दी आए जब मर्जी आए लेकिन जो हमें तो टॉलरेट करना है क्योंकि प्रोविंस ऑफ ओंटारियो में रहना है और जब तक हमारी वजीर आला प्रीमियर ऑफ ओंटारियो कैथलिन स्मिथ साहिबा मौजूद हैं तो हमारा उन तक पहुंचने का जो डायरेक्ट लिंक है वो हमारे मोहतरम दोस्त जनाब मजहर शफीक साहब हैं तो मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि यहाँ पे आए और पता नहीं ये मेरे का पैगाम लाए हैं या आज अपना पैगाम लाए हैं बहुत शुक्रिया व्यास भाई सबसे पहले तो फहीम आपका बहुत बहुत आपको मुबारक हो माशाल्लाह से एक महीना पहले फहीम ने मुझे और मेजर साहब को इन्वाइट किया इस जगह पे और आज यकीन करें कि एक महीना पहले का रेस्टोरेंट और आज के रेस्टोरेंट में जमीन और आसमान का फर्क है जो चेंजेस की हैं इन्होंने और आसमां का शुक्रिया कि आसमां ने इसकी इंटीरियर डिजाइनिंग की है और जिस तरीके से आपको हेल्प किया उसने आसमां ने ये मतलब अगर देख के बिल्कुल पहचान नहीं सकते कि ये एक महीने वाला पहला वो रेस्टोरेंट है तो मुबारकबाद है आपको बिल्कुल आपकी बात सबकी जो कह रहे हैं कि 24/7 का रेस्टोरेंट मिसिसागा में कोई भी नहीं था और बहुत ज्यादा जरूरत थी तो ये एक बहुत अच्छा मेरे ख्याल में एक लोगों के लिए कि जो लेट रात को जब 2-3 बजे लेट मीटिंगें होगी तो यहीं पे बैठ के खाना भी खाएंगे इससे इकोनॉमी भी मिसिसागा की इम्प्रूव होगी इसमें और जाहिर है कि सियासी जो है वो नॉमिनेशन का सिलसिला भी जो है वो चलेगा साथ साथ तो बस आखिर में यही आपको मुबारकबाद पेश करूंगा और आपको दुआ करूंगा कि अल्लाह ताला ये रेस्टोरेंट जो है इसमें दिन दुनिया मैं एक बात बताना भूल गया था बेसिक रेस्टोरेंट खोलने का मकसद ये कि मैं चाहता हूँ कि कम्युनिटी में हमारे चाहे सियासी कोई भी नज़रियात हमारे डिफरेंट होने चाहिए जाहिर एक हुस्न है पॉलिटिक्स का हम चाहे लिबरल से हों हम चाहे कंजर्वेटिव से हों हम चाहे NDP से हों लेकिन चूंकि हम सब जो है कैनेडियन कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते हैं और बाकी पाकिस्तानी मैं चाहता हूँ कि तमाम लोग जो है वो एक साथ जुड़े रहें सियासी नजरियात को अलग रख के उसको पर्सनल ना किया जाए और सब मिलजुल के प्यार के साथ रहें और एक दूसरे के साथ जो है वो इस तरह जुड़े रहें कि चाहे हम लिबरल की तरफ जा रहे हैं या हम कंजर्वेटिव की तरफ जा रहे हैं हम सियासी तौर पे अपने इख्तलाफात की उस पर काम करें जो हमारा सियासी हक है और बाकी लेकिन जो हमारा दीन कहता है कि हम मुसलमान और सब इंसान आपस में जो है हम एक हैं और एक ही रंग एक ही नस्ल से ताल्लुक है हमारा तो हमें मैं ही चाहता हूँ कि सब जुड़ के रहें और इसलिए मैंने इस पॉइंट को बनाया कि यहाँ पे सबको अलाउ है चाहे लिबरल से ताल्लुक रखता हो वो चाहे कंजर्वेटिव से चाहे वो NDP से सब आए अपनी यहाँ पे एक्टिविटी भी करें और मिलजुल के प्यार से रहें ये मेरा मेन मकसद है रेस्टोरेंट को ओपन करने का अच्छा एक मसला नजर आ रहा है तो शफीक भाई ने आके वजर शफीक भाई ने आके जाहिर सियासी पैगाम तो दे ही डाला वो तो इनको देना थे इनके मनसब के हिसाब से थैंक यू फिर फहीम भाई ने भी बात किया इशू ये आ रहा है कि अगर इमरान मियां साहब अपनी कोई मीटिंग करना चाहते हैं दो बंदों के साथ
और साथ ही जो है वो खलीद ने मीटिंग करनी है, ये तो बड़ा मसला हो जाएगा। तो वो तो रिपोर्टें फेसबुक पे चलना शुरू हो जाएंगी, इमरान मियां साहब वहां जोड़ तोड़ कर रहे हैं, खलीद साहब यहाँ कर रहे हैं, तो हमें एक बुकिंग सिस्टम की जरूरत होगी। भाई भाई ये कैमरे भी लगे हुए हैं यहाँ पे, हाँ, तो जरा थोड़ा सा मामले को हमें देखना पड़ेगा कि इसको कैसे हैंडल किया जाए। अंटिल देन आप लोग एहतियात से काम करेंगे। देखिए ऑप्शन आने शुरू हो गए, तो अब मैं रिक्वेस्ट करूंगा जनाब शफकत भाई से प्लीज अपने जो है वो ख्यालात का इजहार करें। और इसी के साथ साथ मैं सैयद तकी साहब को भी रेकग्नाइज करना चाहता हूँ, रोटरी क्लब और कई एक पहचान आपकी है, थैंक यू वेरी मच। चौधरी साहब को भी रेकग्नाइज करना चाहते हैं, आप तशरीफ लाएं यहाँ पे, थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वैसे भाई बहुत शुक्रिया, बहुत सही बातें इकरा ने, इमरान ने और मजहर भाई ने, जैज साहब ने कर दी हैं। फहीम को मैं इस तरह से जानता हूँ कि ही इज वेरी हम्बल एंड पैशनेट पर्सन। मैं ये देख रहा हूँ कि ये रेस्टोरेंट इसने बनाया है क्योंकि इसको पॉलिटिक्स का भी जरासीम है इसमें, तो इस रेस्टोरेंट में इसने वो अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की है कि हमारे बहुत सारे दोस्त टिम हॉर्टन्स के बाहर कुर्सियां डाल के बैठे होते थे या टिम हॉर्टन से कहीं से सिक्योरिटी वाले बुला के निकाल भी देते हैं। तो मतलब दिस इज अ प्लेस वेयर यू कैन कम एनी टाइम, हैव अ गुड फूड एंड अ वेरी गुड एनवायरनमेंट और यू कैन हैव योर मीटिंग्स टू। सो आई अप्रिशिएट कि इसने इतना पैशनेट तरीके से ये काम किया है, और मेरी दुआ है और रिक्वेस्ट है सबसे कि देखिए ये 24/7 बिजनेस रन करना आसान काम नहीं है, देयर इज अ कॉस्ट इन्वॉल्व इन इट। तो इसकी कॉस्ट इनफैक्ट इट शुड बी मोर देन अदर रेस्टोरेंट जो रात को बंद हो जाते हैं 10, 11 बजे, 12 बजे। तो एज ए कम्युनिटी वी शुड कम एंड सपोर्ट दिस पर्सन कि हु इज ट्राइंग टू प्रोवाइड अपॉर्चुनिटी दैट वी हैव अ बिजनेस फॉर 24/7 एंड ऑफ कोर्स देयर इज अ कॉस्ट इन्वॉल्व। सो वी शुड नॉट थिंक अबाउट द प्राइस, वी शुड सपोर्ट and encourage other people to come and give a business to this restaurant. And this is a great initiative, I think a first of its kind in Mississauga. And I congratulate and I thank you for doing this. And I see your passion in it. Then I, you know, it's not, just like, मुझे ये है कि हमें politics या community service का एक passion है, मैं भट्टी साहब का बहुत शुक्र गुजार हूँ कि उन्होंने recognize किया दिल से sincerely. Thank you, Iqra, for your kind words as well. कि उसमें ये कि एक passion आपके अंदर जो होता है ना, that drive, वो force आपको drive करती है कुछ करने के लिए. And I see that force in Fahim behind this restaurant. तो उसमें इन्होंने जितना अपनी soul, he has put into his soul into this business. And I'm sure the food भी इंशाल्लाह बहुत अच्छी होगी. But we all need to support. हमारा जो culture था और है भी कि वहां पर कोई अगर बिजनेस ओपन करता है तो डे वन से जो लोग आते हैं उसकी ओपनिंग के लिए दे बाय स्टफ, अगर आपको नहीं भी जरूरत होती दे बाय स्टफ विद द प्राइस के इनकरेजमेंट के लिए कि हम पहले दिन से फ्री ना करना शुरू करते हैं। सो आई थिंक मेरी रिक्वेस्ट है सब दोस्तों से, कम्युनिटी से कि कम हियर, सपोर्ट फहीम, दिस इज अ ग्रेट बिजनेस एंड आई एम श्योर द फूड वुड बी फ्रेश and the taste would be great. Thank you so much and I appreciate it. Congratulations. Thank you very much, Shakkar bhai. Ishaq bhai baithe thi, mera khayal hai bahar gaye, mujhe unko bulana tha, to aakhir mein bas ek do speeches hain aur nahi hai pura. Aur main welcome karunga janab Yusuf Jarman sahab ko ki aap hi aaj shamil hue, thank you very much. Mashallah. Aur ज़किया गज़ल साहिबा और वसीम भाई आपको बहुत मुबारक हो जो आपने उर्दू अदब के हवाले से जो खिदमत यहाँ पे अंजाम दी हैं, और पिछले दिनों जो आपने प्रोग्राम किया रफीउद्दीन राज साहब का, इट वॉज एन अमेजिंग प्रोग्राम माशाल्लाह, आपको भी मुबारकबाद पेश करते हैं और अगले आने वाले सालों में आप इससे भी और अच्छे और बेहतर प्रोग्राम्स लेके आएंगे। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा ज़किया गज़ल साहिबा अगर आप कुछ यहाँ पे कलिमात कहना चाहें। मैं सबसे पहले तो फहीम भाई को मुबारकबाद पेश करती हूँ और इकरा खालिद को, रफीकुलिया साहब, मजहर भाई, वो वैसे सब इतने अच्छे लोग हैं कि इनके साथ चलना, इनके साथ मिलना, इनके साथ बात करना हमेशा से अच्छा लगता है। और रही उर्दू की बात, तो उर्दू के फ़रोग के लिए तो देखिए हम सब जद्दोजहद कर ही रहे हैं, ज़बान से बिछड़ गए इसका मतलब है कल्चर से बिछड़ गए।
اگر آپ زبان کو زندہ رکھیں گے تو اپنے کلچر کو زندہ رکھیں گے, اپنی تہذیب کو زندہ رکھیں گے. اپنی تہذیب کو زندہ رکھیں گے اس سے پہلے, اس کے بغیر جب تک اپنی زبان کی حفاظت نہیں کریں گے اپنی تہذیب کو زندہ نہیں رکھ سکتے. تو یہاں پر اتنا اچھا مجھے یہ لگ رہا ہے کہ فہیم نے جب یہ کہا کہ سر ہر ایک یہاں آ کے بیٹھے گا, چاہے وہ ایل جی بی پی کا ہو, چاہے وہ لبرل کا ہو, چاہے کنزرویٹو کا ہو. اٹس اے گڈ تھاٹ, ایک اسمال میٹنگ ایریا ہے, یہاں ہم بھی آ سکتے ہیں. ہمیں اپنا کوئی چھوٹی سی میٹنگ کرنی ہے 10-15 لوگوں کی تو ہم یہاں آ سکتے ہیں آرام سے. اور ہم لوگوں کا یہ کام ہونا چاہیے کہ ہم کمیونٹی میں دوسرے کو سپورٹ کریں نیک نیتی سے, اور جہاں آپ کی نیک نیتی شامل ہوتی ہے وہاں آپ ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں. فہیم نے اگر ایک نیک نیت سے کام شروع کیا ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو ان کے کام میں برکت دے. ان کے پیرنٹس سنا دیکھ رہے ہیں پاکستان میں, میں ان کو بھی مبارکباد دیتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے. اور انہوں نے اپنے بھائی کے لیے یہ اتنا بڑا ریسٹورینٹ کھولا ان کے نام پر, تو میں کہتی ہوں مبارکباد ہے ایسے رشتوں کو, کیونکہ رشتے میں مدد کرنا تو آج کل ایک طرح سے دیکھا جائے کہ اتنی بڑی چیز نہیں رہی ہے. لیکن میں کہتی ہوں جو لوگ رشتوں کی قدر کرتے ہیں, جو لوگ اپنے رشتوں کا احترام کرتے ہیں دنیا میں, وہ لوگ بہت بہت ترقی کرتے ہیں, بہت زندہ رہتے ہیں. ان کے نام بھی زندہ رہتے ہیں, ان کے کام بھی زندہ رہتے ہیں. اور شعر تو میں مظہر بھائی کہہ رہے ہیں دو سنا دوں, تو میں ایک چھوٹے دو شعر سنا دیتی ہوں میں. کہ سفر میں خاک ہوئے کارواں بناتے ہوئے, سفر میں خاک ہوئے کارواں بناتے ہوئے, زمین جلنے لگی آسماں بناتے ہوئے, زمین جلنے لگی آسماں بناتے ہوئے, اور کوئی بھی حرف دعا رائے گا نہیں جاتا, کوئی بھی حرف دعا رائے گا نہیں جاتا. میں اس گمان, میں اس یقین پہ پہنچی گماں بناتے ہوئے, کوئی بھی حرف دعا رائے گا نہیں جاتا. میں اس یقین پہ پہنچی گماں بناتے ہوئے, اور تحفظ در و دیوار کار مشکل ہے, تحفظ در و دیوار کار مشکل ہے. جھلس گیا ہے بدن صاحبہ بناتے ہوئے, جھلس گیا ہے بدن صاحبہ بناتے ہوئے, اور لہو لوہان جو رستے ہوئے محبت کے, لہو لوہان جو رستے ہوئے محبت کے, ہم آسمان پہ چلے کہکشاں بناتے ہوئے, لہو لوہان جو رستے ہوئے محبت کے, ہم آسمان پہ چلے کہکشاں بناتے ہوئے. اور یہ کون روزن زندہ سے جھانکتا ہے غزل, یہ کون روزن زندہ سے جھانکتا ہے غزل, یہ کون قید ہوا بیڑیاں بناتے ہوئے. میں کچھ اور لوگ ہیں ان کو ریکگنائز کرنا چاہوں گا. ہمارے ساتھ فسی بھائی موجود ہیں. فسی بھائی تھینک یو فار بینگ ہیئر. سید فسی صاحب یونٹی ان دا کمیونٹی, ان کی کرنٹ پہچان اگر میں کہنا چاہوں, ظاہر ہے بہت سارے کاموں میں آپ انوالو رہے ہیں. یونٹی دا کمیونٹی ڈائیورس کمیونٹی کے ساتھ سیلیبریٹ کرنے جا رہی ہے سپٹمبر کی 8 تاریخ کو, اس حوالے سے کسی بھی مشورے کی بات لینی ہے. سوری, میں ریکویسٹ کروں گا جناب سید جنید صاحب سے اور شوکت نادی سے, وہ غالباً فریم ہے جو پریزنٹ کرنا چاہتے ہیں فہیم بھائی کو, تو پلیز آپ. یار آگے آ جاؤ, شوکت دکھانا ذرا. ابھی ادھر آ جاؤ, الفاظ کہہ دو شوکت. تو بہت بہت مبارک ہو, اور میں سب کچھ اچھا ہوں گا, اور میں یہ ضرور کہوں گا کہ یہ نان پولیٹیکل بھائی ہے, یہ نان ریلیجیس بھی ہونا چاہیے. بالکل اسی ہاں, یہ علی شاہ صاحب اگر آپ پلیز یہاں آگے ادھر تشریف لائیں. علی شاہ صاحب, علی بھائی آگے, اور ڈاکٹر عائشہ بھی موجود ہیں, آپ کو بھی ویلکم کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ, آپ تشریف لائیں. تھینک یو. تنویر برر صاحب کو خاص طور پہ ویلکم کرتے ہیں,
और ऐसे जाने भी नहीं देंगे सब रखिए जरा अलीशा का इस रेस्टोरेंट में बहुत बड़ा किरदार है मेरे साथ अलीशा तकरीबन 15 दिन से अलीशा मेरे साथ मेहनत कर रही थी जो साइन बोर्ड बाहर जलता है रात को और अलग लोग आप लोगों ने देखा होगा इसका बड़ा एक डिफरेंट लुक है ये सारी मेहनत अलीशा की है ये लोगो जो नजर आ रहा है ये अलीशा का है ये जो कार्ड नजर आ रहे हैं आपको मेन्यू कार्ड ये सारे तो थैंक यू वेरी मच अली भाई आपने बहुत मेरा साथ दिया थैंक यू वेरी मच तकबीर भाई से रिक्वेस्ट करेंगे कि इस मौके पे इनॉग्रेशन भी है और के थोड़े से हमारे जी मैं रिक्वेस्ट करूँ जनाब आसपा बाजवा साहब से प्लीज इफ यू कैन कम फॉरवर्ड एंड ऑफर योर कमेंट्स ऑन दिस ओकेजन प्लीज और सैयद आसिफ साहब आपको भी वेलकम करते हैं बहुत शुक्रिया आपके आने का आसिफ भाई के लिए तालियां बजाएं जनाब जानी पहचानी शख्सियत है और मेरे कराची से नेबर है मैं तो इनको अंकल भी कह सकता हूँ और दोस्त भी कह सकता हूँ किसी भी एतराज तो नहीं एम पी साहब अगर नाज है तो सॉरी अंकल पे या दोस्त पे मैं वैसे ही ज्यादा बेहतर बोलूंगी बहुत मेहनत की है पूरा महीना और मेरा ऑब्जेक्टिव इसको हेल्प करने का सिर्फ ये था कि इट्स अ कम्युनिटी बेस्ड बिजनेस और कम्युनिटी की किसी भी एक्टिविटी को सपोर्ट करना मेरा ख्याल है हर कम्युनिटी मेंबर का फर्ज बनता है दैट्स व्हाट मेड मी इन्वॉल्व विद दिस प्रोजेक्ट बीइंग एन आर्किटेक्ट आई थॉट दिस इज द अपॉर्चुनिटी आई कैन सर्व द कम्युनिटी बाय हेल्पिंग अ स्मॉल बिजनेस हियर और उसकी मेहनत को देख के ही वॉज वर्किंग हियर डे एंड नाइट फॉर द होल मंथ So that encouraged me more, there is passion and I should be supporting him. So that was my role helping him and I congratulate him. Thank you so much. अब चूंकि हमने इतना टाइम कर लिया हमारा प्रोग्राम था एक से तीन बजे तक का और तीन बज के पाँच मिनट हो रहे हैं पाँच मिनट और ले लेते हैं खाना लग रहा है और मैं समझता हूँ ज़्यादा इतने सारे लोग बैठे हैं और हर कोई अपने तौर पर जो है वो बड़ी सलाहियत रखता है मैं रिक्वेस्ट करूंगा जनाब मोहतरम मेजर खलीफा साहब से कि वो तशरीफ लाएं और अपने दोस्त फहीम खान के हवाले से मुबारकबाद दें कलिमात और मेजर खलीफा साहब मैं इनसे पूछता हूं कि मजर शबीर साहब और आपका क्या खास जो है कि तो कोई टेबल मैंने ऐसी नहीं देखी जहां ये दो हजरात ना हो तो इन्वेस्टिगेशन करने के बाद पता चला कि मेजर साहब जो है वो मजर शबीक साहब के आप साया हैं या ये साया है आप साया मैं मतलब तसी चाहता था लेकिन नाम भी सही नहीं है मेजर आपने कहा सिर्फ मेजर खलीफा साहब मेजर फौजी लगने लगता है यार मतलब हवालदार मेजर बहुत मेहरबानी शुक्रिया जी मैं मजर से रिश्ते से ये कहूंगा जो कहते नहीं एक्स कोई एक्स होता है ना तो मैंने देखा कदर ज्यादा बढ़ जाती है तो हम तो एक्स का रोल है कदर हम इनकी उस दिन तक करते रहेंगे जब तक कैथलीन बेन है अगर वो ना रही तो इनको भी आप सड़कों पे खर्चो खुआ लेते हैं बहुत ही मुबारकबाद देता हूँ और ये जब से इसने ये लिया इसके लिए मैं खास कर इस फैसले में मेरा ख्याल है हमारे वो यहाँ पे नहीं आज बैठे हुए मियां अशरफ साहब वो जब उनका ये साथ में कैंपेन ऑफिस था तो जो भी कैंपेन ऑफिस आता है वो तवक्को करता है कुछ तो खिलाए पिलाएंगे तो ये साथ में ये रेस्टोरेंट था और जब भी आए यहाँ पे खाना बहुत अच्छा था दैट टेम्प्टेड फहीम के ये चक्कर चलाओ किसी को टेक ओवर कर लो और इनकी अच्छी बात ये है कि इट्स नॉट फॉर एनी पर्टिकुलर यू नो थॉट पीपल हर एक के लिए है सब के लिए है और ख़ासकर मैं ये कहूँगा कि हम जो कम्युनिटी है चाहे आप उसको लोकल कम्युनिटी कहें कैनेडियन कम्युनिटी जिससे भी ताल्लुक़ है ख़ास कर इधर एक अरब कम्युनिटी के दोस्त हैं आई डोंट वांट टू नेम हिम एंड ब्रैग अबाउट हिम उन्होंने स्ट्रेटेजाइज किया हमारे सामने ही उन्होंने पॉलिटिकल दो तीन लीडरों को पकड़ लिया
उनके इवेंट्स किए और आज वो उनका नाम है उनके रेस्टोरेंट एंड बेसिक सपोर्ट दे हैव ड्रिवन फ्रॉम देयर ओन कम्युनिटी एंड दैट आई वुड से फ्रॉम अरब कम्युनिटी और आप देख लो उनका कहाँ नाम है एंड एक्शन स्पीक्स लाउडर हम लोग सारे कहते हैं ठीक है जी वो जिस तरह वो कहता है मिट्टी पाओ करके चलो डंग टपाओ ज्यादा डंग ना टपाए और अब देखेंगे हम आ रहे हैं यहाँ पे मैदान जो है कहते हैं पकने वाले हैं इलेक्शन के तो ये जगह करें बजाय आपके डॉलर्स आपको क्वालिटी भी मिलेगी जाएं आप टिम होटल में यहाँ आए इसको मौका दें और इससे मैं ये इसको फहीम को एडवाइस करूंगा कि ज्यादा प्राइस नीचे करने पे मत जाए जितनी ज्यादा प्राइस करेंगे हम लोग उतने ही ज्यादा आएंगे ये भी देखिए जरूरी चीज है इंश्योर क्वालिटी और ये लोग जो कह रहे हैं ना कि जिस तरह इमरान मियां ने कहा मेरी बीवी बड़ी खुश होंगी केटरिंग इनको ने असल ये कहा कि उनको फिक्र नहीं है कि 2 बजे भी घर आएंगे खाना खा के ही आएंगे ये बेग मात तो खुश होंगे कि चले कहीं जगह है नहीं तो कहेंगे इसका जाओ भाईजान में जाओ तो थैंक यू वेरी मच मेजर साहब की सच्चाई तो कुर्बान जाए मतलब भाई 2019 2018 करीब यही हुई थी जी 10 महीने रह गए मजहर भाई से जो भी काम निकलवाते हैं जितनी इज्जत करनी कर ले लेकिन हम तो नेक ख्वाहिशात रखते हैं कि हो सकता है इंशाल्लाह इनकी जो प्रीमियर है वो कंटिन्यू करेंगी लेकिन भारत 10 महीने का तो स्पैन है ना मजहर भाई वेरी गुड आपने कहा था नॉन पॉलिटिकल हाँ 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 बहुत सॉरी आप प्लीज खाने से पहले वॉकआउट करना चाहे तो कर सकते हो उसके बाद अलाउड ही होगा धरनों के लव से डर लगता है आप धरनों की सियासत को परहेज करिए और टेबल पे टॉक करें ठीक है अच्छा जी मैं थोड़े से कुछ और लोग हैं प्यार मोहब्बत वाले हैं मैं मिस समीना अहमद साहब से रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज क्विकली अपने कुछ आपके ख्याल तो बताएं ये प्राइम मिनिस्टर बनना चाहती है पाकिस्तान आपकी तवज्जो चाहती हूँ सबसे पहले मैं मुबारकबाद देना चाहूँगी फहीम को माशाल्लाह ये बहुत अच्छा बच्चा है हमारे से बच्चा ही है ना बच्चा बहुत अच्छा है बहुत मेहनती है बहुत पैशन है इस पे आगे जाने की बहुत लगन है लेकिन शायद इसको कोई मौका नहीं मिला या मौका मिला तो वो गलत मौका था भाई जाने दिया और मेरा ख्याल है कि इस वक्त ये जो रेस्टोरेंट है यहाँ मैं बरकत पहले ही देख रही हूँ आज ही से देख रही हूँ और बरकत तभी होगी जब हम आते रहेंगे और अभी क्या नाम कर्नल साहब ने कहा कि थोड़ी सी बात करना चाहूंगी उन्होंने कहा कि 10 या 8 महीने हैं फिर पता नहीं क्या वो इज्जत और एहतराम मैंने मैंने एक दफा रेडियो में करी थी तो रेडियो मैंने छोड़ दिया 2 दिन हुए थे तो मैं किसी तकरीब में बैठी थी एक साहब के पास माइक था उन्होंने सबको एक्नॉलेज किया मुझे छोड़ दिया मैंने कहा अच्छा हो सकता मैं दिखी रही हूँ यू नो क्योंकि मैं 19 साल से यहाँ पे हूँ और मैं कम से कम 16 साल से मीडिया में हूँ फिर मैंने फिर उनके पास माइक आया फिर उन्होंने मुझे छोड़ दिया पीछे आगे सबको एक्नॉलेज कर रहे हैं तो मैंने मेरे मियाँ ने कहा कि आपने समीना को एक्नॉलेज नहीं किया कह रहे भैया वो रेडियो छोड़ गई ना सॉरी बात है और बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया अल्लाह ताला बहुत बरकत दे बच्चा थैंक यू मैं एक चीज देख रहा हूँ तो देखें अभी तो रेस्टोरेंट आज हमने ओपन किया और प्रमोशन होनी शुरू हो गई है मैं रिक्वेस्ट करूंगा खलीद से और शरीफ से बाबत की बहुत कम प्लीज कम हियर एंड से फ्यू वर्ड्स विद यू उमर शरीफ एंड आई आल्सो रिक्वेस्ट यू प्लीज राजन सर राजन प्लीज इफ यू कैन आल्सो कम ऑन स्टेज 30 सेकंड्स ओनली 30 सेकंड्स No, thank you very much, Fahim bhai. It's a wonderful place. Okay, please, there are some.
this afternoon when I was coming here, my wife asked me where you were going, and I said that I'm just going to a Bhaijaan place. She said, what is it? I said, moving forward at 2 o'clock, if you're going to kick me out of the house, I have a place to go now. So inshallah, like, you know, I wish you all the very best and success. Sure, if you want to just... Good afternoon. I'm here, of course, for Mr. Fahim. He's a very talented person, and he is having multiple skills. And I wish you all the best. I think it's a great idea to have a business restaurant 24 hours. And when we talk about food business kind of thing, I would like to emphasize on 2 points. First of all, it's a good opportunity. It's a showcase of the community and the culture. So, for example, Zets, which is another restaurant open in the area where people go. Anybody here in Mississauga would like to get a food after 2 a.m. in the morning, he have to drive to the airport to get food. And it's Greek. But people go from all walks of cultures. They don't say this is a great place. If I'm Greek, I will go there. Everybody goes there. So it's an opportunity to showcase the community and the culture and the food. As well as it's a community center, like all the community will be coming here, so it's a good opportunity to come and meet, and instead of meeting them in Timbuktu, so we come and meet you here. So congratulations again, and I hope you the best, and we will be here all the time. Everybody knows me after 2 a.m., I will be here. Achha, sabse pehle to main sabka shukriya karna chahungi. Main akeli Indian hu yahan par, lekin jaise hi main andar aayi, Pradesh bhai ne bola ye aapki Pakistani citizenship card, maine kaha bahut der ki aa chuki hai. तो अब से बिरयानी खाइए. और एक और बात है कि जब भी मैं किसी से बात करती हूँ उर्दू में करती हूँ तो 90% मेरा उर्दू है, 10% हो जाता है इधर उधर. तो थैंक यू सो मच फॉर लेटिंग मी बी हियर एंड आई अप्रिशिएट इट एंड अडॉप्टिंग मी एज वन ऑफ योर्स. एंड अगेन थैंक यू सो मच फहीम, थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग अस. And I want to thank you, everybody, for being here for Fahim. Thank you. I was trying to end the end of the end. And our member of parliament, thank you very much, Mr. Khalid Sahib. Thank you for came. Thank you so much. Truly appreciate that. Taaliyan bajayenge Iqra Khalid Sahib. Thank you. अब मैं रिक्वेस्ट करूंगा जनाब बशीर खान साहब से कि प्लीज तशरीफ लाएं और अपने ऐलान का क्विकली इजाज़ करें. और हमारी मिनिस्टर मेंबर ऑफ प्रोविंशियल पार्लियामेंट फ्रॉम मिसिसागा ईस्ट एक्सविल भी रस्ते में हैं, थोड़ी देर में पहुंच जाएंगे. अयूब मोहम्मद अयूब साहब, आपको वेलकम करते हैं. थैंक यू वेरी मच. फॉर 5 मिनट. और फिजा खान आप भी आइए, वेलकम टू यू. Thank you very much. मैं जिंदगी में कभी झूठ नहीं बोलता. That's only 2 minutes. That's it. सबसे पहले तो बोलो आज नदीम भाई को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद दूंगा. और जिस खूबसूरत तरीके से शहर की मौजूद हस्तियों को उन्होंने पिछले 3 घंटों से महफूम बना के रखा हुआ, ना पानी ना कोई एपेटाइजर. मुझे वाइफ खाना दे रही थी, कहने लगी कुछ खा के जाए. बहुत से लोग बेचारे शर्म के मारे बोल नहीं रहे. तो नदीम भाई, नदीम और फहीम में ज्यादा फर्क नहीं है. मुझे तो ये महसूस हो रहा है कि इस रेस्टोरेंट में लगता है जज साहब का भी शेर है, क्योंकि मीडिया के लोग जानते हैं कि मसाजिद में अक्सर औकात ये निशाना बनते रहते हैं. लेकिन एक बहुत ही बाइज्जत शख्सियत है हमारे, मेरे भाई हैं, फहीम भाई को मैं मुबारकबाद दूंगा. और एक रिक्वेस्ट है कि जरा ये इस रेस्टोरेंट की एक बड़ी ही शॉर्ट कमिंग है, क्योंकि आपने कहा ना कि कुछ अगर अच्छे मशवरे हो, इसमें लाइटनिंग आप जरा सफेद कलर की लगवाइए अंदर. बाहर से ये महसूस होता है कि जैसे अंदर एक अंधेरा है और लगता है कि ये खुला हुआ है या बंद है. Am I right? तो इसको एक तो लाइटनिंग को इंप्रूव कीजिए,
और सारी जो गेम है फहीम भाई किसी भी रेस्टोरेंट की, खासतौर पे जो ढाबे होते हैं, सारी गेम उस किचन के अंदर है। अगर आपने उस किचन को मेंटेन कर लिया तो इंशाल्लाह अजीज हम सब यहाँ पे आप अक्सर हमें पाएंगे, हमारी अपनी पर्सनल महफिल हो या बिजनेस की कुछ हो। और मैं आपसे भी दरख्वास्त करूंगा कि खाना खा के फरार मत हो जाइएगा, इनको सपोर्ट करें, क्योंकि इनकी कामयाबी आपकी और हमारी सबकी कामयाबी है। दैट्स द वे आई लुक एट इट। थैंक यू सो मच फहीम भाई, अलग चेक की बात बोल रहे हैं भाई। थैंक यू ओवेद भाई, आजकल इन्होंने बहुत बड़ी एक जिम्मेदारी संभाली हुई है। किसी फंक्शन में आप जाए, साबिर गाया तो हमारा ऑफिशियल कैमरामैन है, एक शख्स नजर आता है बेहतरीन दूल्हे वाला सूट पहने हुए, फोटो बना रहा था मतलब, और विदिन टू आवर आप देखें फेसबुक पे ये तमाम तस्वीरें, इंशाल्लाह ये बहुत बड़ी खिदमत है। तो आई कंग्रेचुलेट उवेश भाई एज अ वेरी फाइन जेंटलमैन, और माशाल्लाह ये वो लोग हैं जो खामोशी से काम करते हैं। इमरान भाई इनको अपने साथ रखें, वो जितने भी कैंडिडेट हैं। अरे डरा दिया था आपने उन्हें। थैंक यू सो मच बशीर भाई, के लिए पानी रखो यार। बशीर खान साहब ने कई मकाम पर जो है वो गोलियां चलाई है, तो कुछ को लग गई है, कुछ जख्मी हुए हैं, कुछ संभल गए हैं। तो जैसे इन्होंने कहा कि काफी देर से बैठे हैं, कोई खाने का इंतजाम नहीं है, तो हमने बड़ों से सुना या लोगों से सुना कि मौसी की रूह की गजा होती है, ऐसे ही रूह है तो आप जिंदा है, कहीं थोड़ा सवाल रखे। तो मैं सत्यवादी साहब गलत तो नहीं था मैंने उर्दू के जुमलों में, तो तनवीर बदर साहब मौजूद है यहाँ पर। तनवीर भाई अगर अपने दोस्त के लिए आज यहाँ पे ताजदारे हरम थोड़ा सा अच्छा लगता है गाना, बेसिकली ओवर ऑल से मीटिंग पर दीपिका जो आई, इंशाल्लाह जैसे वो आती है प्रोग्राम विल कंक्लूड। अस्सलाम वालेकुम, सबसे पहले तो फहीम को बहुत बहुत मुबारकबाद भाईजान ढाबा खोलने के लिए, और हम सब की सपोर्ट होनी चाहिए फहीम के लिए, माशाल्लाह बहुत ही एक्टिव पर्सन है कम्युनिटी के। तो एक कुछ अशार पेश कर रहा हूँ, आपकी तवज्जो चाहिए थोड़ी। किस्मत में मेरी चैन से जीना लिख दे, डूबे ना कभी मेरा सफीना लिख दे, जन्नत भी गवारा है मगर मेरे लिए कातिब तकदीर मदीना लिख दे। ताजदारे हरम हो निगाहे करम, ताजदारे हरम हो निगाहे करम, हम गरीबों के दिल भी संवर जाएंगे, हामिए बेकसम क्या कहेगा जहां, हामिए बेकसम क्या कहेगा जहां, आपके दर से खाली अगर जाएंगे, ताजदारे हरम ताजदारे हरम। कोई अपना नहीं हम के मारे है हम, कोई अपना नहीं हम के मारे है हम, आपके दर पे फरियाद लाए हैं हम, हो निगाहे करम वरना चौखट पे हम, हो निगाहे करम वरना चौखट पे हम,
आपका नाम ले लेके मर जाएंगे। ताजेदारे हरम ओ निगाहे करम, ताजेदारे हरम ओ निगाहे करम, हम गरीबों के दिल भी सवर जाएंगे। ताजेदारे हरम या मुस्तफा या मुजतबा, इरहम लना दस्ते हमा बेचारा, दामा तुई दामा तुई, मन आसियम मन आजजम मन बेकसम, हाले मरा पुरसा तुई पुरसा तुई, या शाफ़े रोजे जजा, ए मुश्तबे जुम्बर फिशा पैके नसीमे सुबहदम, ऐ चारा घर ईसा नफस, ऐ मोन से बीमार गम, ऐ कासिदे फुरखंदप है तुझको उसी गुल की कसम, इन्नल तैयारी हसवा यौमल इलार दिल हरम, बल्लिग सलामी रोजतन फीहन नबी अल मोहतरम, ताजदारे हरम हो निगाहे करम, ताजदारे हरम ओ निगाहे करम, हम गरीबों के दिल भी संवर जाएंगे। ताज दारे हरम बहुत शुक्रिया तंगी भाई, थैंक यू सो मच। एंड इन द एंड जिनका हम इंतजार कर रहे थे, हमारी मेंबर ऑफ प्रोविंशियल पार्लियामेंट फ्रॉम मिसिसागा ईस्ट कुक्सविल एंड आल्सो मिनिस्टर ऑफ सीनियर्स अफेयर, गलत तो नहीं कहा, दीपिका साहिबा मौजूद है यहाँ पे, इनको वेलकम भी करते हैं। और क्लोजिंग नोट के लिए हम जो है इनसे रिक्वेस्ट करेंगे, प्लीज आज के इस मौके पे जहाँ पे स्मॉल बिजनेस, हमने इकरा खालिद साहिबा से भी सुना कि हमारी कंट्री की इकोनॉमी के लिए बैकबोन का किरदार अदा करता है, तो इस हवाले से आपके फहीम खान की, और थोड़ा सा मैं अपना कलर ऐड कर दूं स्मॉल बिजनेस को हटा के, क्योंकि ईस्ट कुक्सविल की राइडिंग जो हम काफ़ी देर से बात कर रहे हैं बड़ी इंपॉर्टेंट है, और इस रेस्टोरेंट का शायद थोड़ा सियासी रोल भी होगा, थोड़ा नहीं पूरा सियासी रोल, मैं तो एहतियात से काम ले रहा हूँ, तो 2018 के इलेक्शन में। तो अयूब भाई, मैंने देखा आप अक्सर बाहर खाना बाहर खाते हैं, तो बेहतर है कि यहाँ खाएं, तो शिकायत ना कीजिएगा प्लीज। Thank you, obviously, Mr. Fahim Khan. Thank you. Congratulations. Thank you very much. You know, आप ये नहीं जानते, लेकिन ना यहाँ पे ये जो ट्रेल है यहाँ पीछे, वहाँ पे I go for a walk very regularly, and ये वहाँ की ट्रेल फिर कनेक्ट होती है, जैसे आपको शायद पता होगा, you have to walk through this parking lot और फिर से ट्रेल कनेक्ट होती है। तो मैं अक्सर यहाँ से चल के जाता हूँ, और फिर मैंने कुछ महीनों पहले नोटिस्ड कि ये नया बोर्ड यहाँ पर गया है, पर मुझे ये नहीं पता था कि ये आपका है, सो आई एम सो डिलाइटेड टू बी हियर, एंड द नेम कॉट माय अटेंशन, मतलब व्हेन आई फर्स्ट नोटिस्ड इट आई रिमेंबर थिंकिंग दैट्स अ कैची नेम, दैट्स अ इंटरेस्टिंग नेम, सो थैंक यू सो मच। एंड ऑब्वियसली यू आर एब्सोल्युटली करेक्ट, दिस कंट्री इज मेड थ्रू स्मॉल बिजनेस। अगर आप ओंटेरियो के इतिहास देखें, अगर आप कनाडा के इतिहास देखें, मैं छोटी छोटी शहरों में भी जाती हूँ अक्रॉस ओंटेरियो, और जहाँ भी जाओ वहाँ पे एक फैमिली बिजनेस होता है जो विच इज़ द मेन स्टे। मैं जब स्टूडेंट्स मेरे पास कभी कभी आते हैं, दे से यू नो आई एम लुकिंग फॉर अ जॉब, एंड आई ऑलवेज से व्हाई आर यू लुकिंग फॉर अ जॉब, व्हाई डोंट यू क्रिएट अ जॉब, and that is what you are doing today, you're creating jobs right here in Mississauga East Cooksville, so I want to thank you for that. And jaise ki aap log sab jante hain, agar Ontario mein abhi NAFTA ki jo trade talks ho rahi hain, this is a very critical time in Ontario for business, and jo small business hai, that is the engine of Ontario, kyunki hum ye ek cheez dekh rahe hain, aap log sab dekh rahe hain पिछले 20 साल से, कि जो बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां होती थी, दैट इज नॉट द फ्यूचर ऑफ ऑन्टेरियो।
जैसे क्राइसलर हो, फोर्ड हो, दे आर वेरी इंपॉर्टेंट, लेकिन आगे चल के उस तरह की इकोनॉमी नहीं है हमारी. हमारी इकोनॉमी इज स्मॉल बिजनेस, मीडियम बिजनेस. द जॉब्स आर गोइंग टू बी क्रिएटेड नॉट बाय द फोर्ड्स एंड क्राइसलर्स ऑफ द वर्ल्ड. The jobs are going to be created by the Fahim Khans of the world.